गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ फंगी एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स एंड देयर डिफरेंसेस. एस्कोमाइसिटिस, बेसिडियोमाइसिटिस, डिफरेंसेस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. नाउ टुडे वी आर डिस्कसिंग अबाउट किंगडम प्लांटी, एनिमेलिया एंड वायरसेस, वायरस एंड plants, lichens. This six category we have to discuss today. So first we are discussing about which one, kingdom plantae. They are multicellular and eukaryotes with chlorophyll in the photosynthetic region. All of you know that one. Plants are autotrophic in nature. They can prepare their own food. So that's why they are performing the photosynthesis procedure, and so that they need the chlorophyll. Their cell walls are rigid and composed of cellulose, and cells have a large central vacuole. Okay, so they have a large central vacuole in case of the plant cell, and their cell wall composed of cellulose, and all are autotrophic in nature. Some are parasitic, just like example cuscuta, and are heterotrophic in nature. Parasitic means they are depending on other for their nutrition. Plants like Drosera and Nepenthes are insectivorous to get additional nitrogen. So mostly all the plants are autotrophic in nature. They can prepare their own food, but some are parasitic in nature, some are insectivorous. But insectivorous means for additional nitrogen they are getting from them. They are catching the insect, they are consuming the insect there. But normally they also have the green pigment or chlorophyll. Reproduction may be sexual or asexual. Both reproductive organs are multicellular. So asexual, in that condition you can say the their vegetative propagations are there. In case of sexual, the seed formations are there by the male gamete, means the pollen and the ovum. Pollen grain and ovum, both are fertilized, and as well as they are forming the seeds there. And that's why sexual as well as asexual, both the reproduction will be occurring there. Life cycle consists of alternating haploid gametophyte and diploid sporophytic generation. Means the plants which you are actually observing, that is the diploid sporophytic generation. They are twice n, means that diploid, they are their genotype is twice n there. But they also produce which one? The male gamete. Male gamete means which one? Now pollen grain, and a female gamete, that is actually ovum or egg. So now they are actually consisting of which one? Alternating, means haploid gametophyte and diploid sporophyte, both are alternating with each other in their life cycle. Okay, so these are all about plantae or plant kingdom. Next one we are coming for kingdom animalia. So kingdom animalia, they are multicellular eukaryotes without chlorophyll. They are also multicellular in nature. Cells lack cell walls and central vacuole plastid, but have centrioles. Central vacuole bhi nahi hai uske paas, plastid bhi nahi hai uske paas, but centrioles they have, and small scattered vacuoles are present there. Okay, so सेल्स क्या क्या लैक करता है ना? सेल वॉल नहीं होता है उसके पास, सेंट्रल वैक्यूल भी नहीं होता है, प्लास्टिड भी नहीं होता है उसके पास, बट दे हैव द सेंट्रियोल्स जो प्लांट सेल के पास नहीं होता है, एंड स्मॉल स्कैटर वैक्यूल्स. ओके, सो आई कैन शो यू द प्लांट सेल एंड एनिमल सेल. यू कैन सी द डिफरेंस हियर. सो हियर लुक एट दैट, दिस इज कॉल्ड सेंट्रल वैक्यूल, है ना. इन केस दिस इज प्लांट सेल, सेल वॉल ऑल्सो दे हैव, है ना. So cell wall they have, this is called cell wall, and central vacuole, a big central vacuole is present inside, as well as they have the plastid. Here it is coming about the plastid here. This is plastid actually, and then it is coming about the this is chloroplast. So plastid is there. They have Golgi apparatus. Both of them have.
and their nucleus, all these things they are common, but they do not have the centriole. Means these plant cells are not having the centriole, and they are not having the small vacuoles. Rather, they are instead they are having a mid central big vacuole there. In case of animals, say look at there it is coming, the vacuoles are very small. Here vacuoles are very small, and as well as they do not have any central big vacuole, and they also centrioles they have present, and here the vacuoles are present very less in number and as well as very small in size also. You can see here vacuoles are very less in number and very small in size. So these are the actually main difference. They do not have any cell wall. Dekho yahan pe cell wall hai, but yahan pe koi cell wall nahi hai. That is actually membrane. The surface boundary is actually by plasma membrane in case of the animal cell. Okay, so now this is about our both the structural differences. Acha, next one, they are heterotrophs. That means we can say that one, they are actually consuming their nutrition from outside or depending on the others, and show the holozoic mode of nutrition. That means the animals, they are actually heterotrophic in nature, and that type of nutrition is known as holozoic. Means animals nutrition ko hum kya bolte hain, holozoic nutrition. Reproduction is generally sexual, because here animal asexual to hota hi nahi hai. So sexual gametes are formed, jaise male gamete or female gamete, sperms and ovums are formed there. And reproduction is generally sexual, gametes are formed. Life cycle is dominated by diploid phase. Means the normally the haploid phase is very microscopic, and as well as they are just egg and sperm. These are actually gametophytic in nature. Means it is coming, haploid phase is there, and diploid phase is predominating in their life cycle. They follow a definite growth pattern. Adults have a definite form, shape, and structure. Okay. So these all are about the kingdom Plantae and kingdom Animalia and their differences. And next we are coming about which one? Viruses. Virus means poisonous fruit, you know. And first discovered virus is TMB. This is actually called tobacco mosaic virus. It is tobacco plant virus. It is, so plant virus mostly are made up by RNA. That we'll discuss now. So first it is discovered by Ivanovsky, ek scientist ki name hai. So look at there, it is coming about the virus ki matlab hi hai. What is the meaning of virus? Poisonous fluid, and that was given by Pasteur, you know. So you can see here the word virus means poisonous fluid, and was given by Pasteur. Ivanovsky 1892 discovered tobacco mosaic virus, and W.M. Stanley showed that. So ये साइंटिस्ट की जो नाम है थोड़ा सा आपको याद रखना है, क्योंकि इसके ऊपर ही क्वेश्चन आता है. बिकॉज हु डिस्कवर टीएमबी या हु शोर दैट वायरसेस कैन बी क्रिस्टलाइज्ड. सो दैट इज दिस थ्री टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैन बी कमिंग. सो दैट्स वाई स्टैनली जो है साइंटिस्ट, ही शोर दैट अ वायरस कुड बी क्रिस्टलाइज, मतलब क्रिस्टल में आप इसको फॉर्म दे सकते हो. और फर्स्ट डिस्कवर टोबैको मोजाइक वायरस बाय आइवानोव्स्की, एंड द वर्ड वायरस मीन्स द पॉइजनस फ्लूइड, एंड वाज गिवन बाय पास्टर. ओके, नाउ मेन बात में आ जाते हैं. वायरसेस आर ऑब्लिगेट पैरासाइट्स. ऑब्लिगेट पैरासाइट्स का मतलब क्या होता है ना, दे आर इनर्ट आउटसाइड ऑफ द होस्ट सेल. होस्ट सेल के बाहर क्या होता है, दे आर डेड. जब भी दे आर इंटरिंग इन द होस्ट सेल, दे बिकम लाइव, सर्वाइव और अलाइव यू कैन से. एंड वायरसेस आर न्यूक्लियोप्रोटीन्स कंटेनिंग अ न्यूक्लिक एसिड, दैट इज आरएनए और डीएनए, एंड सराउंडेड बाय प्रोटीन कोट. मतलब क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, उसके चारों तरफ क्या रहता है ना, प्रोटीन कोट. इस प्रोटीन कोट को हम क्या बोलेंगे, कैप्सिड. क्या बोलते हैं, कैप्सिड. एंड एक एक यूनिट को हम क्या बोलेंगे, सो मेनी यूनिट्स आर देयर टू फॉर्म दिस टोटल कैप्सिड, एंड दैट यूनिट इज नोन एज कैप्सोमियर. ठीक है, समझ में आई बात. सो वायरसेस आर न्यूक्लियोप्रोटीन. व्हाई दे आर कॉल्ड न्यूक्लियोप्रोटीन, बिकॉज न्यूक्लिक एसिड प्लस प्रोटीन. कौन सा न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड मतलब आइदर डीएनए और आरएनए, मीन्स डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड और राइबो न्यूक्लिक एसिड. ठीक है, कोई सा भी एक रहेगा. साथ ही साथ उसके साथ सराउंडिंग कौन रहेगा ना, प्रोटीन कोट.
उसको हम क्या बोलेंगे, दैट इज कॉल्ड कैप्सिड एंड द यूनिट ऑफ कैप्सिड इज कॉल्ड कैप्सोमियर। ठीक है, ये हो गया स्ट्रक्चर के बारे में वायरस की। और वायरस के डीएनए जो आरएनए वो सिंगल स्ट्रैंडेड भी हो सकता है या डबल स्ट्रैंडेड भी हो सकता है। डीएनए हमेशा हमें पता है कि डबल स्ट्रैंडेड है, आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है। कभी कभी आरएनए डबल स्ट्रैंड भी हो सकता है, आरएनए डीएनए सिंगल स्ट्रैंड भी हो सकता है इन केस ऑफ वायरसेस। सो नाउ दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द टोबैको मोजाइक वायरस। दिस इज एक्चुअली प्लांट वायरस। दिस इज अ बैक्टीरियोफाज मीन्स अ वायरस व्हिच अटैक्स द बैक्टीरिया। ओके, सो वन बाय वन डिस्कस। दे कॉज डिजीज लाइक व्हिच वन, मम्स, चिकन पॉक्स, हार्प्स, हेपाटाइटिस, एड्स, जितने सारे हमें बोला अभी, मम्स की मम्स वायरस, चिकन पॉक्स पॉक्स वायरस, हार्पिस वायरस, हेपाटाइटिस ए बी सी बहुत सारी है, एड्स की दैट वायरस इज ऑल्सो देयर, दैट इज ऑल्सो कॉज बाय वायरस, है ना। नेक्स्ट वन इज कमिंग इन प्लांट्स, वायरल डिजीज इंड्यूस्ड कौन कौन सा है, इंक्लूड कौन कौन सा है, मोजाइक वायरस, जैसे टोबैको मोजाइक वायरस, लीफ रोलिंग, कुछ वायरस के कारण लीफ क्या हो जाता है, रोल हो जाता है, लीफ कर्ल हो जाता है, येलोइंग एंड वेन क्लियरिंग, है ना, ड्वार्फिंग एंड स्टंटेड ग्रोथ। सो दीज टू एक्चुअली आर नेम ऑफ द डिजीज दैट इज कॉज्ड बाय वायरस इन केस ऑफ एनिमल्स, मम्स, चिकन पॉक्स, हार्प्स, ह्यूमन बींग्स वी आर सीइंग मैन, हेपाटाइटिस, एड्स एक्सेट्रा। एंड इन प्लांट्स व्हाट आर द डिजीजेस आर देयर, मोजाइक वायरस, लीफ रोलिंग वायरस, कर्लिंग वायरस, लीफ कर्लिंग एक्चुअली, येलोइंग एंड वेन क्लियरिंग, ड्वार्फिंग एंड स्टंटेड ग्रोथ। ठीक है, नेक्स्ट वन वी आर कमिंग, वन एंजाइम इज फाउंड, व्हाट इज द एंजाइम हियर, लाइसोजाइम, व्हाट इज द नेम ऑफ द एंजाइम हियर, लाइसोजाइम इज फाउंड इन बैक्टीरियोफाज। कौन है बैक्टीरियोफाज, द वायरस व्हिच कैन अटैक बैक्टीरिया, विच कैन किल बैक्टीरिया इन सम आर एन ए वायरसेस कॉल्ड, आर एन ए वायरसेस की देखो बहुत बार आता है कि गिव सम एग्जाम्पल ऑफ आर एन ए वायरस, एग्जाम्पल कौन कौन सा, रेट्रो वायरस, आर एन ए रेट्रो वायरस बहुत सारी है, इसमें रेट्रो वायरस भी है, जैसे एच आई वी है, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशेंसी वायरस, पोलियो वायरस, दीज आर ऑल्सो ऑल आर आर एन ए कंटेनिंग वायरस, है ना। तो उसमें भी एक एंजाइम रहता है, वी आर डिस्कशिंग अबाउट द एंजाइम। एक एंजाइम तो हम लोगों ने बोला लाइसोजाइम, दैट इज एक्चुअली फाउंड वायर इन बैक्टीरियोफाज। ये जो हम लोगों ने बैक्टीरियोफाज की फिगर हम दिखाए, ये बैक्टीरियोफाज, तो इसमें जो एंजाइम रहता है दैट इज कॉल्ड एक्चुअली लाइसोजाइम। ओके, एंड इन केस ऑफ आरएनए वायरस, जैसे रेट्रो वायरस में क्या एंजाइम रहता है, आरएनए पॉलीमरेज, है ना, जैसे आरएनए वायरस है तो आरएनए फॉर्मेशन करना पड़ता है उसको, तो आरएनए पॉलीमरेज चाहिए, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ये क्या करते हैं ना, आरएनए टू डीएनए बनाते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम, ये आप 12th क्लास में पढ़ोगे ये सब चीज़ें। तो मेनली हमें ये बोलना है कि व्हाट आर द क्राइटेरिया ऑफ द वायरस, एंड हेयर वी कैन सी सम एंजाइम्स आर अवेलेबल इन सम वायरसेस, जैसे लाइसोजाइम एंजाइम इज फाउंड इन बैक्टीरियोफाज, एंड इन सम आरएनए वायरस में हम क्या क्या देख सकते हैं ना, आरएनए पॉलीमरेज एक एंजाइम, ये सब नाम है एंजाइम के, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम की नेम है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज ये भी एंजाइम की नेम है, तो एंजाइम हम देख सकते हैं। नेक्स्ट वन वी आर कमिंग अबाउट द क्लासिफिकेशन। ओके, हाउ मेनी टाइप्स आर देयर, एक तो डीएनए वायरस हो सकते हैं, दोज आर जेनेटिक मटेरियल इज डीएनए, है ना, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। आरएनए वायरस हो सकते हैं कि दोज हु आर कंटेनिंग आरएनए, एंड प्लांट वायरसेस एंड एनिमल वायरसेस एंड बैक्टीरियल वायरसेस, ये फाइव कैटेगरीज आर देयर। सो डीएनए वायरस मीन्स रियली एनिमल जो वायरस होते हैं मोस्टली दे आर कंटेनिंग द डीएनए वायरस, मतलब डीएनए एक्चुअली दे आर कंटेनिंग द डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो दैट इज एक्चुअली प्लांट वायरस, सॉरी एनिमल वायरस मेनली, एंड बट सम आर हैविंग द आरएनए जस्ट लाइक रैबिज वायरस, पोलियो वायरस, मतलब ये एक्सेप्शन है, कुछ वायरस होते हैं एनिमल है लेकिन फिर भी दे आर कैरिंग द आरएनए, जैसे रेट्रो वायरस इंक्लूडिंग एच आई वी, दे आर एक्चुअली एनिमल वायरस दो दे आर कैरिंग द आरएनए। नेक्स्ट वन इज द आरएनए वायरस, दे आर जनरली द प्लांट वायरस, है ना, प्लांट वायरस दे आर एक्चुअली कंटेनिंग द आरएनए, जैसे हम लोगों ने अभी दिखाया आपको, जे देखो ये है टोबैको मोजाइक वायरस और इसका जेनेटिक मटेरियल किससे बनता है ना, आरएनए में। ठीक है, सो आरएनए कंटेनिंग मोस्टली ऑल द प्लांट वायरस आर कंटेनिंग आरएनए वायरस, एंड अ फ्यू कंटेनिंग डीएनए, जैसे कॉलीफ्लावर मोजाइक वायरस है ना, कॉलीफ्लावर मोजाइक वायरस में उसका जो है दैट इज एक्चुअली कंटेनिंग जेनेटिक मटेरियल इज डीएनए।
प्लांट वायरसेस, दोज वायरसेस विच आर एक्चुअली डिजीज कॉजिंग इन प्लांट, जैसे TMV, टोबैको मोजाइक वायरस, पोटैटो मोजाइक वायरस एक्सेट्रा. एनिमल वायरसेस, दोज वायरसेस कॉजेज अ डिजीज इन एनिमल्स लाइक इन्फ्लुएंजा वायरस, स्मॉल पॉक्स वायरसेस, पोलियोमाइलिटिस वायरसेस, द वेरियोला वैक्सीनिया, एक्चुअली इसकी पॉक्स के लिए चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स. नेक्स्ट वन यू आर कमिंग बैक्टीरियल वायरसेस, ऑल्सो नोन एज द बैक्टीरियोफाज, है ना, दे मेनली इन्फेक्ट द बैक्टीरिया. वायरसेस विच कैन इन्फेक्ट बैक्टीरिया, वायरसेस विच कैन इन्फेक्ट एनिमल, वायरसेस विच कैन इन्फेक्ट प्लांट. समझ में आ गए, प्लांट वायरस, एनिमल वायरस और बैक्टीरियल वायरस. जैसे इसका एग्जाम्पल क्या है, T2, T4, लैमडा, कॉलीफाज, है ना, बैक्टीरियोफाज, ये सब है, सैनोफाज. तो ये है आपके बैक्टीरियोफाज की एक, ये आपके पास डायग्राम है, दैट इज एक्चुअली द डायग्राम ऑफ विच बैक्टीरियोफाज, इसमें कंसिस्टिंग ऑफ हेड है, नेक है, टेल पोर्शन है, टेल फाइबर है. इसके थ्रू क्या होता है, वो अटैच होता है ना किसी जो होस्ट है उसके ऊपर, ये अटैच होता है टेल फाइबर के थ्रू. टेल पिन्स भी प्रेजेंट है इधर, और इसमें से क्या होता है, लाइसोजाइम एंजाइम को ये सिक्रेट करते हैं, और उसके बाद इसकी जो जेनेटिकल मटेरियल, ये लाइसोजाइम को ये हेड ने टेल के थ्रू कहाँ पे इंटर करा देते हैं, ना होस्ट के भी, ठीक है. तो ये है बैक्टीरिया, मतलब ये जो फाज वायरस है, ये किसको अटैक करते हैं, कोई बैक्टीरिया को अटैक करते हैं, ठीक है. तो ये एग्जाम्पल कौन कौन सा है, T2 है, T4 है, लैम्डा है, कॉलीफाज है, है ना, ये सब किसके एग्जाम्पल है, बैक्टीरियोफाज के एग्जाम्पल. ओके, सो दीज आर कैटेगरी, DNA वायरस, RNA वायरस, प्लांट वायरस, एनिमल वायरस एंड बैक्टीरियल वायरस. नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द विरॉयड्स, वायरस और विरॉयड्स, दे आर डिस्कवर्ड बाय विच वन, डीनर, DINER, एंड वायरस आर स्मॉलेस्ट नोन इन्फेक्शस एजेंट, एंड इट कंसिस्ट ऑफ, इसमें डिफरेंस क्या है ना, इट्स कंसिस्ट ऑफ शॉर्ट सिंगल स्ट्रैंडेड RNA विच इज अ लो मॉलिकुलर वेट एंड लैक अ कैप्सिड. दिस इज द मेन पॉइंट है, लो मॉलिकुलर वेट स्ट्रैंड ऑफ RNA है उसकी जेनेटिक मटेरियल, और उसकी कोई कैप्सिड नहीं रहता है. कैप्सिड कौन सा है, प्रोटीनेसियस कोर आउटसाइड, ये इसके पास नहीं रहता है वायरस के पास. दे कॉज, इसका एग्जाम कौन कौन क्या डिजीज कॉज करते हैं ना, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज, PST, है ना, वायरस के थ्रू डिजीज कॉज होता है. तो वायरस में क्या होता है, ये लो मॉलिकुलर वेट वाला सिंगल स्ट्रैंडेड RNA रहेगा उसकी जेनेटिकल मटेरियल, और उसकी चारों तरफ क्या रहेगा, कैप्सिड की एब्सेंस, ठीक है. दे आर कॉल्ड वायरस द स्मॉलेस्ट नोन इन्फेक्शस एजेंट, ठीक है. लाइकेंस आर कंपोज ऑफ एल्गी एंड फंगी, दैट इज कॉल्ड द सिम्बायोटिक एसोसिएशन, बोथ विल बी बेनिफिटेड विद ईच अदर, है ना. द एल्गल पार्टनर इज कॉल्ड द फाइकोबायंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि टर्म आते हैं एग्जाम में, फाइकोबायंट, एंड द फंगल पार्टनर इज कॉल्ड माइकोबायंट, ठीक है, फाइकोबायंट एंड माइकोबायंट. द एल्गा प्रिपेयर्स द फूड व्हाइल द फंगस प्रोवाइड द प्रोटेक्शन एंड हेल्प इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर, ठीक है. फंगी क्या करते हैं ना, न्यूट्रिएंट्स और वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, और एल्गी को प्रोवाइड करते हैं. एल्गी क्या करते हैं, प्रिपेयर्स द फूड. ओके, लाइकेंस आर वेरी गुड इंडिकेटर्स ऑफ पॉल्यूशन एज दे डू नॉट ग्रो इन पॉल्यूटेड एरिया, क्योंकि अगर आपके लाइकेन ग्रो नहीं कर रहे तो ये आपको समझना होगा, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट द एरिया बिकम्स पॉल्यूटेड. अच्छा, लास्ट वन इज द प्रायंस, द वर्ड प्रायन ड्राइव्स फ्रॉम व्हिच वन, प्रोटीनेसियस इन्फेक्शस पार्टिकल, ठीक है. प्रोटीनेसियस मतलब ये ग्लाइकोप्रोटीन से बना रहता है जिसके थ्रू ये अटैक करते हैं या इन्फेक्ट करते हैं. तो प्रायंस आर ऑब्लिगेट, वही ऑब्लिगेट वायरस की तरह ही है, ऑब्लिगेट पैरासाइट्स है एंड मेड अप ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन, है ना. इसके क्या होता है ना, ग्लाइकोप्रोटीन से बना रहता है. दे आर फॉर्म ड्यू टू म्यूटेशन इन जीन PRNP का मतलब क्या है, प्रायंस प्रोटीन. ओके, PRNP का मतलब क्या होता है, प्रायंस प्रोटीन. तो दैट इज कमिंग हियर. So they are formed due to mutation. Mutation का मतलब क्या, sudden change. Change, ये जो जीन में जितना चेंज होगा उतना ही ग्लाइकोप्रोटीन अलग अलग मतलब प्रोडक्शन होगा, और उसके हिसाब से प्लांट्स भी प्रोड्यूस होता जाएगा. प्लांट्स आर नॉट अफेक्टेड बाय प्रोटीएजेस. प्रोटीएज मतलब जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं, न्यूक्लियस न्यूक्लिक एसिड को डाइजेस्ट करते हैं. टेम्परेचर आप टू 800 डिग्री सेल्सियस तक ये सर्वाइव कर सकते हैं. UV रेडिएशन में भी सर्वाइव कर सकते हैं. फॉर्मल डिहाइड पे भी सर्वाइव कर सकते हैं. सो दीज आर एक्चुअली कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लांट्स. एंड नेक्स्ट वन, दे कॉज द डिजीज. कौन कौन सा डिजीज ये कॉज कर सकते हैं, एकुमुलेशन इन नर्वस टिश्यू एंड मैड काउ डिजीज, स्कॉर्पियो ऑफ शीप,
सो दिस मतलब नर्वस टिश्यू की जो क्राइटेरिया मतलब डिजनरेशन है दैट इज एक्चुअली कॉज बाय दिस प्लांट्स. ठीक है. अच्छा सो नेक्स्ट इज दिस इज अप टू आवर दिस चैप्टर इज फिनिश नाउ. सो नेक्स्ट विल डिस्कस अबाउट द क्वेश्चन आंसर एंड ऑल ऑफ दिस चैप्टर. And so these are the last portion. Virus is there, lichens is there, and plants is there. And before that, types of viruses and the viruses key properties or characteristics, planty and animalia. Okay. So these are actually the today's lesson. And here last I will be giving also that one. The five kingdom classification. इसके क्या होता है ना टेबुलाइजेशन मैंने किया इधर आपको सेपरेशन हाउ वी कैन डिफरेंशिएट देम द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन. सो दैट ऑल्सो अच्छा दैट ऑल्सो वी विल डिस्कस नेक्स्ट डे विल डिस्कस दैट वन. ओके यू हैव डिफरेंट क्राइटेरियाज आर देयर. सेल टाइप इज देयर एंड सेल वॉल इज देयर. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज देयर. बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इज देयर. मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज देयर. ओके सो टुडे अप टू दिस राइट द टुडे अप टू दिस वन. ओके and write the notes. And one thing I have to say here, if you need kingdom planty and kingdom animalia, it is not needed, then also if you need for the for your reference, then also you can draw the structure. It is given in page number 130, you know, in your book in 130 page number it is given there. So you can draw the figure, no need, but at least you open the figure and try to understand which point you have to understand here. This one, you know, composed of cellulose, and cells have a large central vacuole, and here also they are cell lack cell walls, central vacuole plastid ये भी लैकिंग है सेल में, बट सेंट्रल एंड स्मॉल स्कैटर वैकोल्स आर प्रेजेंट. ओके इफ यू नीड जस्ट ओपन द फिगर साइड बाय एंड जस्ट गो थ्रू द पॉइंट्स हियर. ओके थैंक यू.